तू लेके आया है या तू लेके जाएगा। इस संसार में ना तो कोई कुछ लेकर के आया है ना तो कोई कुछ लेकर के जाएगा। ऐसा ही नहीं। क्या तू लेके आया है क्या तू लेके जाएगा। तूने जो कमाया है तूने जो कमाया वो धनी दूसरा ही खाएगा और खाली हाथ आया जाएगा। लोग कहते हैं कि संसार में हमारे अनेकों रिश्ताएं बहुत रिश्ते हैं, लेकिन रिश्ता कब तक के हैं? जब तक के हमारे शरीर के अंदर जान है तब तक का रिश्ता है। प्राण निकल जाने के बाद में कोई रिश्ता नहीं रहता है। ऐसा ही नहीं। ओ जब तलक है ये रिश्ता जब तलक ये सांसें और खाली हाथ आया है खाली हाथ जाएगा। खाली हाथ आया है खाली हाथ जाएगा। बोलिए गोविंद भगवान की।